हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो गाइस आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे क्या बहुत दिनों से शेयर नहीं किया है, मतलब किया था शायद 9 दिन पहले, स्टिचिंग चैलेंज का। वो भी मेरा रियल स्टिचिंग हुआ था, पर आज जो है रियल नहीं है। आज हम कोशिश करेंगे, तो इसके लिए मुझे चाहिए पेपर का टुकड़ा, एक छोटा सा। तो इससे ही हो जाएगा आसानी से। तो चलिए इसको ट्राई करते हैं। और भी आप लोगों को किस टाइप का वीडियो देखना है, आप लोग कमेंट में बताइएगा, ठीक है। पर मेरे हर एक वीडियो पे आप लोग जिस चैलेंज को देख के भी आया, मतलब आ रहे हो ना, तो मेरे हर एक चैलेंज को देखिए और लाइक कमेंट कीजिएगा प्लीज़। तो चलिए शुरू करते हैं। एक 2 3 4 5 नहीं हुआ यार। तो चलिए आज के लिए 5 ही है। वीडियो अगर पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को लाइक और शेयर कर दीजिएगा।